नाक में नज़ला, छींकें अक्सर पेशेंट्स को हो जाती हैं, जिसका रीज़न डस्ट भी हो सकती है, सेंसिटिविटी टू कोल्ड भी हो सकती है, चेंज ऑफ रूम, एसी में जाना, एसी में आना, कार में बैठे हैं, बाहर निकले, बाहर हीट है, आप अंदर बैठे थे, नाक में सडनली बंदे को टिंगलिंग होनी शुरू हो जाती है, छींकें आनी शुरू हो जाती हैं, नज़ला गिरना शुरू हो जाता है, कई बार उससे खांसी बन जाती है। इन सब चीज़ों के ट्रीटमेंट के लिए आपके पास सभी सिम्टम्स को ठीक करने के लिए एक सिंगल दवाई है, दैट इज नोन एज स्नीजिन। इसकी 20-20 बूंदें 3 दफ़ा लें, गर्म पानी में डालकर, आधे गिलास गर्म पानी में डालकर लें, और इससे आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी, जिससे आपको जुकाम लगना बार बार जो लगता है वो ठीक हो जाएगा।